तो आज की इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि व्हाट्सएप के मैसेज का नोटिफिकेशन नहीं आता है या फिर से व्हाट्सएप नोटिफिकेशन की साउंड नहीं आती है। तो इस प्रॉब्लम को फिक्स कैसे करें, व्हाट्सएप पर मैसेज आने पर आपको पता नहीं लगता है, तो आप इसे कुछ ही सिंपल स्टेप्स को फॉलो करके फिक्स कर सकते हैं। तो सबसे पहले व्हाट्सएप ऐप को ओपन करिए, फिर राइट साइड में कॉर्नर में 3 डॉट का ऑप्शन दिया गया है तो इस पर क्लिक करिए। फिर दोस्तों सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए और नीचे की ओर स्क्रॉल करिए। नोटिफिकेशंस करके एक ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए। फिर यहाँ पे जितने भी सारे परमिशंस मांगे जा रहे हैं, यानी कि जैसे कि यहाँ पे देखिए कॉन्वर्सेशन टोन्स, तो इसको ऑन कर दीजिएगा। जितने भी सारे यहाँ पे मांगे जा रहे हैं ना, सभी को ऑन कर दीजिएगा। आप देख सकते हैं रिएक्शन नोटिफिकेशंस, तो इसको ऑन कर दीजिएगा। बाकी यहाँ पे इतना कुछ करने के बाद 3 डॉट का ऑप्शन राइट साइड में कॉर्नर में मिलेगा तो इस पर क्लिक कीजिएगा। फिर रीसेट नोटिफिकेशंस पर क्लिक कीजिएगा और एक पॉपअप आएगा, रीसेट वाले ऑप्शन पे फिर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद बैक करके होम पेज पे आइए और सेटिंग ऐप को ओपन करिए। फिर नीचे की ओर स्क्रॉल करिए, नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए और नीचे की ओर फिर स्क्रॉल करिए और यहाँ पे व्हाट्सएप ऐप ढूंढकर उस पर क्लिक करिए। बाकी फ्रेंड्स अलाउ नोटिफिकेशंस यहाँ पे ऑफ हो रखा है कुछ इस तरीके से, तो इसे ऑन कर दीजिएगा और लॉक स्क्रीन, बैनर, बबल, इन सभी के चेक बॉक्स को कुछ इस तरीके से टिक कर दीजिएगा। फिर नीचे की ओर स्क्रॉल करिए और लॉक स्क्रीन, वाइब्रेशन, इन सभी को जो है वो ऑन कर देना है कुछ इस तरीके से, ठीक है। और नीचे की ओर स्क्रॉल करिए, फिर ग्रुप नोटिफिकेशंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए और दोस्तों यहाँ पर भी जितने भी सारे परमिशंस मांगे जा रहे हैं, चेक बॉक्स को टिक करने के लिए कहा जा रहा है, सभी को टिक कर दीजिएगा और अलाउ नोटिफिकेशंस को ऑन करके रखिएगा। फिर बैक आइए और मैसेज नोटिफिकेशंस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद अलाउ नोटिफिकेशंस को ऑन कर दीजिएगा और चेक बॉक्स को कुछ इस तरीके से टिक कर दीजिएगा। फिर बैक आइए और नीचे की ओर स्क्रॉल करिए और यहाँ पर भी जितने भी सारे परमिशंस मांगे जा रहे हैं ना, एक एक करके सभी परमिशंस को अलाउ कर दीजिएगा और चेक बॉक्स को टिक कर दीजिएगा। इतना सब कुछ करने के बाद फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा तो नेक्स्ट टाइम से जब भी व्हाट्सएप पर मैसेज आएगी तो उसकी नोटिफिकेशन आ जाएगी, साथ ही साथ साउंड भी आएगा, ठीक है। व्हाट्सएप के मैसेज की नोटिफिकेशन की साउंड आएगी और आपको पता भी लग जाएगा।